तो यार कस्टमर से इतने जेन्युइन रेट लेने के बाद भी अगर मुझसे पैसे कम कराएगा तो मैं तो अपनी दुकान का किराया भी ना निकाल पाऊँ। आओ बताता हूँ पूरी बात। सुबह दुकान खोलने के बाद मैं भगवान की पूजा कर लेता हूँ और ये मिक्सी कस्टमर को चेक करा देता हूँ जिसमें मैंने आर्मेचर डाला था। तो भाई का ये जार बना के 1300 रुपये ले लेता हूँ। अब इस मिक्सी में नई फिरकी और इस जार में नया बुश बढ़िया वाला लगा देता हूँ जिससे कस्टमर को जल्दी खराब ना हो, शिकायत ना आए। इस काम के मैं कस्टमर से 150 मांगता हूँ तो मुझे 120 रुपये दे देते हैं। अब मैं दुकान बढ़ाकर भगवान को धन्यवाद करके अपने घर